ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਾਰਾ ਗੜੀ ਸਰਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਆਨਲਾਈਨ ਫਰਾਡ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਆਨਲਾਈਨ ਧੋਖਾਧੜੀ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਹੈ ਸ਼ਰਧਾਲੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਵੱਡੀ ਧੋਖਾਧੜੀ ਆਨਲਾਈਨ ਧੋਖਾਧੜੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਾਰਾ ਗੜੀ ਸਰਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਹੜਪਰੇ ਨੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਰੁਪਏ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਆਨਲਾਈਨ ਕਮਰੇ ਦੀ ਬੁਕਿੰਗ ਕਰਵਾਉਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਧੋਖਾਧੜੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬੁਕਿੰਗ ਕਰਵਾ ਕੇ ਸਾਰਾ ਗੜੀ ਸਰਾ ਜਦੋਂ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜੋ ਬੁਕਿੰਗ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਜੰਮੂ ਸੇ ਆਈ ਹਾਂ ਮੈਨੇ ਆ ਹੋਟਲ ਬੁੱਕ ਕੀਤਾ ਥਾ ਸਾਰਾ ਗੜੀ ਨਾਮਕ ਸੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਥੀ ਕਿ ਹਮਨੇ ਵੈਬਸਾਈਟ ਕੇ ਥਰੂ ਨੰਬਰ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕੀਤਾ ਐਂਡ ਦਾ ਵੈਬਸਾਈਟ ਵਾਸ ਸਕੈਮ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਹੋਈ ਕਿ ਹਮਨੇ ਜਦ ਕਾਲ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਤੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੇ ਹੀ प्रोसीजर के साथ हमें बताया कि इतने बेड्स हैं ये प्राइस है ये होगा आपको पेमेंट करनी होगी तो मैंने उस दिन मंडे की बात आई है ये, इसी वीक मैंने इनको बोला कि ओके आप मेरा कंफर्म करो बट उन्होंने बोला बुकिंग आपकी कंफर्म परमानेंट तब होगी जब आप पेमेंट करोगे तो मैंने इनको बोला कि मुझे टाइम चाहिए मैं रात को पेमेंट नहीं करूँगी तो मैंने अगले दिन इनको जब कॉल किया तो इन्होंने बोला कि मैम आप पेमेंट कर दो वरना तो बुकिंग का प्रॉब्लम पड़ेगा आपको तो मैंने कहा ठीक है आप बताओ कितनी करनी है तो उन्होंने बोला हम टेक्स्ट करते हैं तो उन्होंने टेक्स में लिखा 1100 प्लस 60 तो मैंने इनको डायरेक्ट 1160 पे कर दिया इन्होंने फिर मुझे कॉल किया कि मैम ऐसे नहीं करना था हमने बोला था अलग अलग मैंने उनसे बहस की मैंने कहा आपने कोई मेंशन नहीं किया मैसेज में आपने मुझे बताया नहीं तो मैंने तो पूरी पेमेंट कर दी आप उसी को कंसिडर करो तो इन्होंने बोला नो no, मैम हमें वेबसाइट पर अपलोड करना होता है ये हमारे हाथ में नहीं है आपको रिफंड हो जाएगा आप दोबारा करो मैंने इनको उस दिन पेमेंट नहीं की देन ऑन वेनजे फिर से मैंने शाम को इनको कॉल किया तो इन्होंने बोला मैम पेमेंट तो करनी पड़ेगी हमने अपनी हायर अथॉर्टी से बात की वो कह रहे हैं नहीं आपको करनी पड़ेगी आपको रिफंड हो जाएगा मैंने कहा अगर सपोज मुझे कैंसिल करनी है बुकिंग तो मेरा रिफंड कर दो आप मेरे को नहीं करनी तो कहते नहीं मैम वो नहीं हो सकता आपको पेमेंट करनी भी पड़ेगी वरना आपको रिफंड भी नहीं होगा तो मैंने इनको फिर से पेमेंट की इलेवन अलग सिक्सटी अलग एंड देन उसके बाद उन्होंने मुझे बोला कि मैम अब हम रिसिप्ट जनरेट करें एट की बात है रात के तो इन्होंने वह रिसेप्ट जनरेट करें और फिर वो हम आपको देंगे व्हाट्सएप पर तो मैंने कहा ठीक है तो इन्होंने मुझसे नाम वाम पूछा एंड ऑल दैट तो उसके बाद रिसिप्ट आई साढ़े नौ बजे और उसके बाद इनका कोई कॉन्टैक्ट नहीं रिफंड की कोई बात नहीं हुई तो मैंने इनको नेक्स्ट डे शाम को कॉल किया क्योंकि तो सुबह इनका कॉल नहीं लगता है शाम को साढ़े पाँच के बाद ही कॉल लगता है तो इन्होंने बोला कि मैम इस टाइम पर हम बड़े बिज़ी होते हैं आप समझते नहीं हो मैंने कहा मुझे मेरा रिफ़ंड दे दो मुझे कोई लेना देना नहीं आपसे तो इन्होंने बोला कि मैम नहीं नहीं आपको रिफ़ंड देने में प्रॉब्लम हो रही है बिकॉज़ यहाँ प्रोसेसिंग की प्रॉब्लम है आपने जी किया था मैंने कहा ओके देन फिर मेरे को क्या करना चाहिए तो वो कहते हैं कि आप ऑफ़लाइन जब आओगे आप कैश काउंटर से ले लेना तो जब मैं कैश काउंटर पे आई तो उन्होंने बोला इट इज़ फेक स्कैम हुआ है आपके साथ एंड देन उसके बाद हमें पता चला कि ऐसा भी है कि इन्होंने पूरी की पूरी एग्जैक्ट वेबसाइट बनाई हुई है एंड नॉट एवरी वन नोज अबाउट इट वहाँ फ़ोन नंबर है जो ये उठाते हैं मेरे पास इनकी तीन ट्रांजेक्शन आई डीज हैं जिनमें तीन डिफरेंट लाइक uh, like, एक इनका अकाउंट है उसकी पूरी डिटेल्स है किसके नाम पर था आई एस एस सी कोड अकाउंट नंबर मेरे पास सब है बट द थिंग इज़ दैट इसका करूँ क्या मैं क्वेश्चन ये आता है कि करें क्या ए सी रूम चाहिए कि नॉर्मल रूम चाहिए तो मैंने बोला ए सी रूम चाहिए तो कितना होगा तो उन्होंने मुझे बोला कि एटीन हंड्रेड एसी रूम हो जाएगा मैं बोला ठीक है मेरे को थ्री नाइट्स के लिए चाहिए क्योंकि मैं तीन दिन के लिए यहाँ पे आ रहा हूँ तो मैं तीन दिन के लिए यहाँ पे आया तो मुझे बोला कि फिफ्टी फोर सिक्सटी होंगे समथिंग तो मैं बोला ठीक है मैं पे कर देता हूँ तो मैंने वहाँ पर जैसे ही पेमेंट किया ऑनलाइन तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि सर जी आपको ऐसे पेमेंट नहीं करना चाहिए था आपको मुझे पूछना चाहिए था कि आपको एक काम करो आपको फिर से आप मुझे फिफ्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ भेजो एंड देन आफ्टर एट्टी अलग से भेजो मैं बोला ये क्यों मैं भेजूँ पहले मैं फिफी हंड्रेड पहले बेच चुका हूँ मैं बोला सर ऐसा नहीं होता ना तो आपकी बुकिंग कैंसिल हो जाएंगी मैं बोला कि सर ऐसा नहीं होता है कि मैंने बहुत सारी बुकिंग की हुई है ये तो आप मेरे फर्स्ट टाइम मेरे को फुशी लग रहा है तो मुझे बोला कि सर यहाँ पे ऐसा ही होता है आपको पहले वापस से करनी पड़ेगी मैं बोला ठीक है चलो फ्रा गुड से मैं वापस कर देता हूँ कि मैं यहाँ पे आया हूँ गोरोजा के टेम्पल के यहाँ पे आया तो मैं कर देता हूँ तो मैंने फिफ्टी हंड्रेड फिर से भेजा उसको मैंने फिर एट्टी फिर से भेजा तो मुझे बुकिंग का मुझे फोटो भेजा उन्होंने कि बोला आपकी बुकिंग हो चुकी है आप वहाँ पर जाकर सिर्फ कर दीजिए फिर मैं ऐसे से ही यहाँ पे आया मैं आगे यहाँ पर पूछा मैं उनको एक फोटो दिखाया उन्होंने बोला कि ये हमारी बुकिंग नहीं है फिर मेरे को शौक लगा कि ये हो क्या रहा है क्योंकि मैं नासिक से आया हूँ सर मैं यहाँ पे रहता तो हो नहीं मैं नासिक से ऑल ऑलरे फ्रॉम वहाँ से मैं यहाँ पे आया हूँ और मैं एयरपोर्ट से उतर के यहाँ पे मैं ऑलरेडी थका हुआ हूँ तो मुझे वही फ्रस्ट्रेशन में आके मैंने उनको पूछा तो उन्होंने बोला कि यहाँ पर ये सब होता नहीं है आपको वहाँ से अंदर जाके बात करनी पड़ेगी तो मैं अंदर जाके बात किया तो उन्होंने मुझे बोला कि यहाँ पर ऑलरेडी ये सारे बहुत सारे स्कैम्स हो रहे हैं तो मैं बोल ये सोच रहा हूँ कि अगर इतने सारे स्कैम्स हो रहे हैं तो इसका सोलूशन निकल के आ रहा है आपको सोल्यूशन तो कुछ ना कुछ निकालना चाहिए कितने सारे सेम तो कब से चलते आ रहे हैं तो ऐसा ऑनलाइन है तो ये फ्रॉड कहाँ से हो रहा है वो देखो चे, चेक करो आप कहाँ से दिक्कत नहीं आना हम दे सारा जो संस्था है वीर जी की संस्थाएँ उनका उनका नाम खराब हो रहा है ना तो, तो, तो बोला जा रहा है ज़्यादा से ज़्यादा ऑनलाइन ज्यादा से ज़्यादा ऑनलाइन ऑनलाइन करो मैंने ये फ्रॉड कहाँ से हो रहा है वो देखो ना आप तपास करो ना आप क्या वो बोलते जितना हो सके उतना चेक करो ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦੌਰਾਨ ਇਹ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਵਧ ਗਈਆਂ ਨੇ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਸਖਤ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਇਸ ਸਬੰਧੀ ਅਸੀਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਵੀ ਦਰਜ ਕਰਾਈ ਹੈ ਪਰ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਤੇ ਸਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮੈਨੇਜਰ ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਿਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਸਰਦਾਰ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮੈਨੇਜਰ ਸਰਾਵਾ ਵੱਲੋਂ ਪੁਲਿਸ ਕਮਿਸ਼ਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਨੂੰ ਤਿੰਨ ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਹ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ ਅਜੇ ਤੱਕ ਇਹ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਿਆ ਤੇ ਸੰਗਤਾਂ ਨਾਲ ਦੇਣਾ ਦੇਣ ਜਿਹੜੀ ਆ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਫਰਾਡ ਹੁੰਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ ਤੇ ਅੰਕਤ ਕੁਮਾਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਤੇ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੋਦੀ ਦੀ ਫੋਟੋ ਲਾਈ ਆ ਅਸੀਂ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀ ਜ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਜਗਾਓ ਤੇ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਫੇਰ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ-ਨਵੇਂ ਨੰਬਰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਫੇਰ ਹੋਰ ਆਪਣੇ ਨੰਬਰ ਦੇ ਰਿਆ ਹੈ ਤੇ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਫਰਾਡ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕੀ ਸੰਗਪਦ ਤੇ ਚੂੰ ਟਿੱਲ ਪਈ ਹੈ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਮੈਂ ਤੇ ਉਹ ਅੰਨ ਲਾ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੂੰ ਮੈਂ ਤੇ ਆ ਨਾ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਬਦਲੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜੀ ਡੀਜੀਪੀ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿ ਅਜੇ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ 3 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਤੋਂ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਮੈਨੇਜਰ ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਸਰਦਾਰ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਸਰਾਵਾਂ ਦੇ ਮੈਨੇਜਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪੁਲਿਸ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੂੰ ਲਿਖਤੀ ਦਰਖਾਸਤ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ ਜੇ ਕੈਪਟਨ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਘਰਦੀ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਬੈਂਕ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਅਕਾਊਂਟ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਠੱਗੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤੋਂ ਦੋਵਾ ਤਿੰਨਾਂ ਘੰਟਿਆਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਟਰੇਸ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹ ਸਤਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਹਰਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਆ ਫਰਾਡ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਰੰਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸਖਤ ਤੋਂ ਸਖਤ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣ